हाय दोस्तों, आज हम एक टॉपिक डिस्कस करेंगे जिसे हम डिस्कॉइड मेनिस्कस बोलते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब ये मेनिस्कस होती क्या है? मेनिस्कस एक तरीके का कुशन है जो कि कार्टिलेज का बना हुआ होता है और नी जॉइंट के अंदर पाया जाता है। नी जॉइंट में दो हड्डियां होती हैं, दो बोन्स होती हैं। एक नीचे की तरफ टिबिया बोन होती है, ऊपर की तरफ फीमर होती है, और इन दोनों के बीच में जो ये कुशन की तरह होती है स्ट्रक्चर, उसको हम मेनिस्कस बोलते हैं। ये मीडियल साइड में यानी अंदर की तरफ घुटने के सी शेप में बनी हुई होती है, और लैटरल मेनिस्कस यानी घुटने के बाहर की तरफ ये सर्कुलर शेप की होती है। तो मेनिस्कस जो होती है वो टाइप 1 कोलेजन की बनी हुई होती है, जिसका काम होता है शॉक एब्जॉर्प्शन की तरह काम करती है। और दूसरा इस तरीके से बनी होती है कि नी जॉइंट को चलते वक्त ये स्टेबिलिटी प्रोवाइड करती है। और मेनिस्कस का काम होता है नी जॉइंट को बचा के रखना, ताकि बोन आपस में एक दूसरे के ऊपर स्लाइड ना करें। तो डिस्कॉइड मेनिस्कस एक बहुत ही रेयर वेरिएशन होता है मेनिस्कस का, जो ज़्यादातर लैटरल साइड यानी बाहर की तरफ के मेनिस्कस को अफेक्ट करती है। और पूरी पॉपुलेशन में 5% से कम लोगों को ये परेशानी होती है, और अगर होती है किसी को तो ये बायलैटरल होती है 25% केसेस के अंदर। तो डिस्कॉइड मेनिस्कस जो है एक लार्ज मेनिस्कस है जिसके अंदर एबनॉर्मल अटैचमेंट्स होते हैं, जिसकी वजह से एबनॉर्मल अटैचमेंट होने की वजह से ये जब आप चलते हैं तो काफ़ी मोबिलिटी आती है इसके अंदर। और उस मोबिलिटी की वजह से कि जब चलते वक्त ये मेनिस्कस काफ़ी मूव करती है तो घुटने से आवाज़ें आती हैं, पॉप की, क्लिक की और स्नैप की। तो कई बार क्या होता है, दोनों बोन्स के बीच में, टिबिया और फीमर के बीच में ये फंस भी जाती है और पेन भी करती है। तो इसकी वजह से एक और प्रॉब्लम आती है कि नी का पूरा एक्सटेंशन हो नहीं पाता है और टेंडरनेस होती है उसके अंदर। तो जब आप घुटना सीधा करने की कोशिश करते हैं तो वो हो नहीं पाता है, जिसको हम बोलते हैं लॉस ऑफ एक्सटेंशन ऑफ नी। और सिम्टम खास तौर से तभी होते हैं जब घुटने को आप सीधा करने की कोशिश करते हो। तो डिस्कॉइड मेनिस्कस का रीज़न यही है कि एबनॉर्मल जो डेवलपमेंट हो गया है इस मेनिस्कस का। नॉर्मली मेनिस्कस होती तो पूरी एक सी या सर्कुलर शेप की होती है, पर इस डिज़ीज़ के अंदर वो एक प्लेट शेप में बन जाती है, डिस्क शेप में बन जाती है। उसका साइज़ भी ज़्यादा होता है। एक्सरे करा के देखेंगे तो दोनों जॉइंट्स के बीच में, मतलब दोनों बोन्स के बीच में, टिबिया और फिबुला के बीच में गैप ज़्यादा दिखता है। MRI करा के देखेंगे तो सैजिटल सेक्शंस के अंदर आपको बो टाई साइन मिलेगा, 3 या 3 से ज़्यादा सैजिटल कट्स के अंदर। उसके अलावा आप देखेंगे इसका अलग अलग तरीके से क्लासिफिकेशन भी बनाया हुआ है। वातानेबी क्लासिफिकेशन है जिसमें अलग अलग टाइप की डिस्कॉइड मेनिस्कस होती है। नॉर्मली ज़्यादातर केसेस में हम इसके अंदर कुछ नहीं करते हैं। लोग आके बताते हैं कि जब हम बैठते हैं और खड़े होते हैं तो हमारे घुटने से आवाज़ें आती हैं, तो उसको ऑब्जर्वेशन में रखने के लिए ही बोलते हैं। दिक्कत तब आती है कि जब इसके अंदर लॉकिंग होती है, कि आपका घुटना एक ही पोजीशन में लॉक हो जाए, मेनिस्कस फंस जाए घुटने के बीच में और बहुत पेनफुल हो जाए। उस सिचुएशन के अंदर ऐसे सिम्टोमेटिक पेशेंट के अंदर आर्थ्रोस्कोपिक सर्जरी करके मेनिस्कस के पार्शियल यानी कुछ हिस्से को कट कर दिया जाता है, और जो एक्स्ट्रा बना हुआ मेनिस्कस है उसका सॉसराइजेशन करके इसको रिपेयर कर देते हैं। सो दिस इज़ ए ब्रीफ discussion about discoid meniscus. Please like and subscribe Ortho DR Delhi.